ज़िन्दगी तो जब ये आएगा तो आ जाएगा और चल रहा है तो उसमें तो भी बोल करने से कोई ज़रूरत नहीं है लेकिन तो सारे स्कूल से देख बच्चा है लेकिन पूरा बहुत सही अच्छा है बेटी पंक्चुलन की पंक्चुलन बेटी एडिशन लेकिन बेटा है क्या लेकिन चलिए दबंग भी है

तो हमारा डी जी सर का यही मैसेज है कि ये सब हमारा पुलिस वाले इतना सेल्फलेसली काम किया है इस फ्लड के दौरान और बहुत सारा पुलिस वाला ऐसा है कि उनका घर इधर नहीं है दूसरा डिस्ट्रिक्ट में जैसे उदयपुर है साउथ में उधर ज़्यादा फ्लड अफेक्टेड है और वो लोग जाके अपना पेरेंट्स को देख भी नहीं पाया वो लोग इधर ही अपना ड्यूटी कर रहे हैं तो उधर उनका पेरेंट्स उनका घर वाले अकेले हैं तो ये सब हमारा पुलिस का एक फैमिली है तो सर का एक मैसेज देने के लिए मैं आया इधर कि हम लोग सब साथ में तो इनका कोई भी प्रॉब्लम हो जाए हम लोग चेकअप करेंगे हमारे से जो होगा हम लोग कर देंगे हमारा से जो बाहर है वो हम लोग अन्य स्टेशन से देखेंगे इसलिए सभी एस पी को डी जी सर ने दिया ये आ, ने, सभी जो अफेक्टेड कॉन्स्टेबल्स है इंस्पेक्टर है इंस्पेक्टर बहुत सारा वो, वो सी का भी ऐसा प्रॉब्लम हुआ है तो ये विजिट करके हम लोग यही देना मैसेज देना चाहते हैं कि हम लोग एक फैमिली है फूट जो हार्डशिप में हम काम करते हैं तो अल्टीमेटली uh, हम uh, तो सीनियर लोग हैं हम उनका गार्डियन तो इसलिए जैसे हाल चाल तो हर पुलिस स्टेशन में होगा ना आ, हाँ हाँ मतलब डिस्ट्रिक्ट में हमारा जो जो, जो अफेक्टेड है एक लिस्ट बनाया है उन घर में जाएंगे उनका कंडीशन पूछेंगे क्या हमारा सर से से क्या होता सब तो है है सब के हम हम लोग लोग अगर फाइनेंशियल ज़्यादा हो रहा करेंगे तो तो प्लाट में अभी तक कुछ ऐसा हादसा तो नहीं हुआ है ना कि हाँ नहीं पुलिस वाले का अच्छा नहीं है जवान था वो फ्लड में उसका वॉल उसके पुलिस में ओके तो अभी प्रेजेंट सिचुएशन कैसा है अभी प्रेजेंट सिचुएशन ठीक ठाक है अभी वार्निंग लेवल से नीचे आ गया है वाटर तो अभी मेनली रिलीफ एक्टिविटीज ही करना पड़ेगा हमें जो डैमेज हुआ है उसको फिक्स करना है

可以。